It's not only about knowing the rate law or developing the rate law. It is also about, this also helps us rate law ka development to hota hi hai. Reduce rate laws. Apart from that, we also try to find or reduce expression, exact expression for reduce exact expression for rate constant of the reaction or net rate constant of the reaction. Obviously, using these things, we can also develop an expression for, or deduce an expression for, deduce an expression for net activation energy, activation energy of the reaction. Okay. So, knowing the mechanism, we can do all or accomplish all these three things at a time. We can develop the final rate law, we can develop the expression for net rate constant, we can develop an expression for net activation energy. Okay. That is how it is useful. I mean, developing this or knowing the mechanism helps us. Obviously, knowing the mechanism also helps us in controlling the reaction in different ways, the way we want. Anyway, for us, like over here in this topic, we have to relate the mechanism to find the rate law. I'm taking the first example. Now it is done, and okay, so karne ke liye the methods we deploy is generally steady state expression and two cheeses jo discuss kari hai, steady state approximations, and dusra jo hai aapka key fundamental, that rate of the reaction is going to be the rate at which your slowest state is going on. Theek hai.
Okay. Now for this type of mechanism, if a reaction is following this mechanism, I mean the final output of the reaction is going to be what? A Gedney-Mayer mechanism. So final output of the final reaction will look like A plus M, or A is in fact giving us, M will not be there, A is going to give us B plus C. That's the final reaction. ठीक है, अभी अगर मुझे स्टेप वाइज चीजें लिखनी है तो रेट ऑफ द रिएक्शन क्या होगा? Rate of the reaction. Which can be given in terms of either minus dA dt or plus dB dt, right? This will be equal to the rate constant 2 into concentration of A star Is this okay? सी पहले हम जो कर रहे थे, पहले हमने जो भी किया था, हमने इसको इक्विलिब्रियम अज्यूम किया था और इसमें कंसेंट्रेशंस वगैरह डाले थे। जैसे एक चीज हम ये कर सकते हैं, या जो हमने अभी तक किया था लास्ट टाइम तक, दिस इज गोइंग टू बी इक्विलिब्रियम इक्विलिब्रियम इज इक्वल टू के वन के माइनस वन इज इक्वल टू कंसेंट्रेशन ऑफ ए स्टार बाय कंसेंट्रेशन ऑफ विसुल में कंसेंट्रेशन ऑफ ए स्टार is equal to given by k minus 1. Therefore, dB dt or rate will simply be equal to k1 k minus 1 into K2 into concentration of E star. ठीक है, इसको दूसरे तरीके से जब हम जनरलाइज्ड फॉर्म में करते हैं, दिस इज अ स्पेशलाइज्ड फॉर्म, दिस इज अ सिंप्लीफाइड फॉर्म। ठीक है, if I try to do the same thing in a generalized form, the expression, the final rate expression is going to look a bit differently. Okay. And this time we are going to do that generalized expression.
और ये उसका स्पेशल केस कैसे है, दैट इज ऑल्सो वी आर गोइंग टू डिड्यूस। ठीक है, यहाँ पर दिस स्पीसीज इज गेटिंग जनरेटेड, ए स्टार इज गेटिंग जनरेटेड ड्यूरिंग द ड्यूरिंग द रिएक्शन एज पर मैकेनिज्म। ए स्टार इज गेटिंग जनरेटेड and in step one and consumed fully and consumed step two. Therefore, a steady state the concentration of A star will be non-changing. Therefore, dA star dt rate of change of A star dt, इसको कैसे लिखेंगे? अगर यहाँ से एक्सप्रेशन में लिखना हो, यहाँ पर A star फॉर्म हो रहा है, ठीक है? So that is going to be forward this, right? और इसमें कंज्यूम हो रहा है, प्लस इसमें भी कंज्यूम हो रहा है। Is it okay? बात समझ में आ रही है? इट इज गेटिंग कंज्यूम्ड इन टू रिएक्शंस, पहला तो बैकवर्ड रिएक्शन और दूसरा ये सेकेंड रिएक्शन। और फॉर्मेशन क्या है? फॉर्मेशन का स्टेप सिर्फ एक है, दैट इज ए वन। सो डी ए डी टी इज गोइंग टू बी इक्वल टू रेट ऑफ फॉर्मेशन ऑफ रेट ऑफ फॉर्मेशन A star minus rate of consumption of A star ठीक है। रेट ऑफ फॉर्मेशन ऑफ ए स्टार क्या होगा? ए वन इंटू कंसेंट्रेशन ऑफ ए इंटू कंसेंट्रेशन ऑफ माइनस रेट ऑफ कंजम्पशन ऑफ ए क्या होगा, ए स्टार क्या होगा, तो दैट विल बी माइनस नहीं, इसको भी एड करते हैं और ये खुद ही निगेटिव होता है, कंजम्पशन होता है इसलिए डिक्रीज कर रहा होता है, तो माइनस ऑलरेडी इनहेरिटेड होता है उसके अंदर। रेट ऑफ फॉर्मेशन ऑफ ए स्टार प्लस रेट ऑफ कंजम्पशन, इसमें अगर प्लस ले रहे हैं तो इनहेरिटेड उसमें रहेगा, अगर नहीं ले रहे माइनस ले रहे हो तो फिर वहां सेकेंड वाले इक्वेशन जो होता है कंजम्पशन का इक्वेशन जो होता है उसको निगेटिव टर्म में नहीं लिखना होता है, उसको पॉजिटिव टर्म में ही लिखेंगे। सो
सो डिपेंड्स किस तरीके से हम लोग लेते हैं रेट ऑफ कंजम्पशन। माइनस ए माइनस वन इंटू ए स्टार टू एम माइनस ए टू इंटू ए स्टार। From this and this is dA star dt at steady state. dA star dt will be equal to 0 and therefore यहां से अगर हम लोग सॉल्व करेंगे इन दोनों को लेफ्ट साइड लेकर के आ जाए तो एंड ए स्टार को कॉमन ले लें, आई एम गोइंग टू हैव समथिंग लाइक दिस ए स्टार कंसेंट्रेशन इनटू ए माइनस वन इनटू कंसेंट्रेशन ऑफ एम प्लस ए टू इज इक्वल टू ए वन ए इंटू कंसेंट्रेशन ऑफ एम और ए स्टार कंसेंट्रेशन ऑफ ए स्टार विल बी इक्वल टू ए वन कंसेंट्रेशन ऑफ ए इंटू कंसेंट्रेशन ऑफ एम डिवाइडेड बाय a minus 1 concentration of m plus e2. So, A star happens to be this. अब A star अगर ये हुआ तो नेट रेट क्या हो जाएगा हमारा, या फिर रेट ऑफ द रिएक्शन। तो यहाँ पर जो हमने लिखा है रेट ऑफ द रिएक्शन इज के टू इंटू ए स्टार। ए स्टार के बदले अगर मैं ये एक्सप्रेशन को पुट करूँ नेट रेट ऑफ द रिएक्शन रेट रिएक्शन दैट इज डी कंसेंट्रेशन डी डी टी विल बी इक्वल टू के टू इंटू ए स्टार विच इज ऑल्सो इक्वल टू के टू इंटू ए वन कंसेंट्रेशन ए कंसेंट्रेशन एम डिवाइडेड बाय a minus 1 into m plus a2। ठीक है, पॉइंट ये है कि इस जनरल एक्सप्रेशन से हाउ कैन वी रिड्यूस द दैट सिंप्लीफाइड एक्सप्रेशन, कैन वी रिड्यूस दैट और नॉट। इट्स प्रिटी सिंपल। इस जनरल एक्सप्रेशन में एक और इम्पोर्टेंस है, वो इम्पोर्टेंस ये है कि इसमें हमने किसी तरह का अप्रोक्सीमेशन अभी तक नहीं किया है। जैसे वहां पे हमने डायरेक्टली फर्स्ट स्टेप में ही अप्रोक्सीमेशन कर लिया है, एंड दैट अप्रोक्सीमेशन इज वी हैव अज्यूम दैट
The step one is a fast equilibrium state, ठीक है। इस तरह का फास्ट इक्विलिब्रियम होने की वजह से क्या है कि इक्विलिब्रियम बहुत बिगिनिंग से ही हम ये मान रहे हैं उसमें कि स्टेबलिश हो गया है। द मोमेंट रिएक्शन स्टार्टेड इट वाज ऑलमोस्ट द केस ऑफ आई मीन इट स्टार्टेड फ्रॉम केस ऑफ इक्विलिब्रियम एंड टिल द एंड ऑफ द रिएक्शन इट इज गोइंग टू बी इन इक्विलिब्रियम स्टेप वन, ठीक है। यहाँ पर आई मीन इन सेकेंड दिस जनरलाइज्ड मोमेंट वी आर नॉट अज्यूमिंग एनी सच कंडीशन कि एकदम शुरू में इक्विलिब्रियम फॉर्म हो गया। हाउएवर इस एक्सप्रेशन इज जनरल एक्सप्रेशन से आई कैन डिड्यूस दिस स्पेसिफिक एक्सप्रेशन एज वेल एंड यू कैन वेरी वेल सी दैट यहाँ पर क्या चीजें हैं k1 k2 डिवाइडेड बाय p माइनस 1 इनटू a स्टार दैट इज अ सॉरी देयर इज नो स्टेप a स्टार के बदले ही ये रखना है सो दिस इज गोइंग टू बी ये ठीक है। सो द रेट ऑफ रिएक्शन इज गोइंग द रेट ऑफ रिएक्शन इज गोइंग टू बी k1 by k-1 इंटू k2 इंटू ए कंसंट्रेशन ऑफ ए, ठीक है। सो हाउ इज इट गोइंग टू हैपन? प्रिटी सिंपल, नॉट सो डिफिकल्ट। सी जनरलाइज फॉर्मेट में हम क्या ये मान रहे हैं कि नन ऑफ द रिएक्शंस आर वेरी फास्ट, नन ऑफ द रिएक्शंस आर स्लो, ठीक है। दोनों एक सबसिस्टेंस स्पीड पर चल रहे हैं, ठीक है। इसमें अगर हम स्पेशल केस क्रिएट करना चाहते हैं तो स्पेशल केस में ये है कि पहला वाला रिएक्शन फास्ट हो जाए, या दूसरा स्पेशल केस होता है कि दूसरा वाला रिएक्शन बहुत फास्ट हो जाए, ठीक है। अगर पहला वाला रिएक्शन बहुत फास्ट होता है तो दूसरा वाला रिएक्शन स्लो हो जाएगा, और अगर स्लो हुआ इसका मतलब क्या हुआ कि k1 एंड k-1 के रेस्पेक्ट में k2 विल बी मच स्मॉलर स्मॉलर compared to k1 and k-1, ठीक है। अगर ऐसा होता है तभी हमारा रिएक्शन जो होगा आई मीन रिएक्ट स्टेप टू जो होगा दैट इज गोइंग टू बी फास्टर रिएक्शन, सॉरी के टू सॉरी सेकेंड रिएक्शन विल बी द स्लोअर रिएक्शन, ठीक है ना। K2 will be much smaller compared to K1 and K-1, and therefore, how it is coming? This is coming because step two is rate determining or slow step. Rate determining or slow. ठीक है। और अब यहाँ पर इफ के टू इज मच स्मॉलर तो के टू को बेसिकली अगर मैं इग्नोर करता हूँ, इफ आई एम इग्नोरिंग के टू तो नेट एक्सप्रेशन क्या हो जाएगा, दैट मीन्स दैट एम्प्लाइज के टू इज मच मच स्मॉलर देन k1 एंड k-1, देयरफॉर A rate will simply be equal to k1 k2 e into m k1 k2 concentration a concentration m divided by e minus 1 into m,
mm कैंसिल हो जाएंगे एंड द फाइनल एक्सप्रेशन हैपेंस टू बी a^(a^-1) इनटू कंसंट्रेशन ऑफ ये अभी जस्ट एक पार्ट हुआ. एक दूसरा पार्ट भी मैं बताता हूँ. सपोज ये वाला स्टेप स्लो ना हो करके इसी का दूसरा एग्जांपल, दूसरा पार्ट मैं लेता हूँ जिसमें स्टेप वन इज नॉट स्लो सॉरी फास्ट, रैदर स्टेप टू इज फास्ट. ठीक है, एंड स्टेप वन जो है मेरा वो स्लो स्टेप है. आर वी गेटिंग दिस पॉइंट? स्टेप टू इज द स्लो स्टेप एंड सॉरी स्टेप टू इज द फास्ट स्टेप एंड स्टेप वन इज अ स्लो स्टेप. ठीक है, और ऐसे सिनेरियो में द रेट ऑफ रिएक्शन क्या होगा, दैट इज समथिंग जो कि हमें डिड्यूस करना है. ठीक है, सो रेट ऑफ फॉर्मेशन ऑफ प्रोडक्ट क्या हो जाएगा पहले सेकेंड वाले केस में अगर देखने जाएंगे जनरल फॉर्मेट में, तो रेट ऑफ द रिएक्शन और रेट ऑफ फॉर्मेशन ऑफ प्रोडक्ट. मैं सिर्फ DBDT लिख रहा हूँ ऐसा नहीं है, DCDT भी हम लोग लिख सकते हैं, दैट इज इक्वली वैलिड. उसका रेट ऑफ फॉर्मेशन भी जो होगा दैट विल बी इक्वल टू रेट ऑफ द रिएक्शन. ठीक है, सो दीस थ्री थिंग्स विल बी इक्वल टू, जो स्टोइकोमेट्री वही बता रही है हमको, एंड इट इज गोइंग टू बी इक्वल टू रेट ऑफ कंजम्पशन ऑफ ए, रेट ऑफ कंजम्पशन ऑफ ए. ठीक है, दैट इज K1. Concentration of A into concentration of M. Yeah. और इसमें देख सेकेंड वाला फास्ट है तो फिर बाकी कुछ पॉइंट ही नहीं है और इट विल बी सिंपली दिस थिंग. अब ये चीज को हमने यहाँ पर जो जनरलाइज स्टेट जिसमें हमने मतलब शुरू में ये मान के लिया है क्योंकि कंसिडर कर रहे हैं, फिर यहाँ पर जनरलाइज एक्सप्रेशन हमने क्रिएट किया है. इस जनरलाइज एक्सप्रेशन से आई विल ट्राई टू लाइक जनरल एक्सप्रेशन जो रेट का है मेरा, रेट ऑफ रिएक्शन, जनरल एक्सप्रेशन, जनरल एक्सप्रेशन में रेट ऑफ रिएक्शन जो है मेरा दैट इज A1 A2 into A into concentration of B into concentration of M divided by
a minus 1 concentration of them plus Gb. इस तरीके से था. यहां पर इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि सेकेंड स्टेप इज अ फास्ट स्टेप. इफ सेकेंड स्टेप इज अ फास्ट स्टेप दैट मींस के टू हैज टू बी लार्ज है. जो भी स्टेप फास्ट होएगा उसका के रेट कॉन्स्टेंट जो होएगा दैट हैज टू बी ऑफ हायर वैल्यू. ठीक है, तो अगर ये हायर वैल्यू का है एंड इसके रिस्पेक्ट में ये वैल्यू अगर छोटी होती है, स्टेप टू इज फास्टर. Is fast, then step is fast, then A2 must be much greater than A1 and A-1. Okay? Therefore, A-1n plus A2 will simply become equal to Kb, as this portion will be neglected or will be equated to zero. Okay, compared to Kb, and if we do this, what will happen? Net rate equation, net rate of the reaction, kya ho jayega? Net rate of reaction. This would become K1, K2, concentration of M, K-1 M, plus, sorry, ये नीचे expression लिखने की जरूरत नहीं है, ये सिर्फ A2 लिखेंगे, and K2 will get cancelled. To develop the final equation as K1 concentration of A into concentration of A. That will be our final expression. ठीक है, so basically यहाँ पर point सिर्फ होता है इस second वाले part को करने का, that was this general expression of reaction rate. ठीक है, is able to predict or is able to successfully handle any approximation or rate law which is being developed by making any approximations. ठीक है, कोई भी approximation या किसी भी तरह का exactness या definitions हम use कर रहे हैं in order to develop our final rate law equation or rate law equation. That can be justified on the basis of this general expression. इसमें suitable manipulations करके हम जो भी form में equations निकालना है या जो भी simplified equations निकालना है वो हम निकाल सकते हैं. And we have seen two examples of it. ठीक है? Is it okay? Yes, sir. एक और रिएक्शन लेते हैं, एक और एग्जांपल. और ऊपर डन सर.
slit mechanism for reaction N2O5 has been given us by N2O5 giving us NO2 plus O2 is given by N2O5 A1, A-1, A0 plus A3, step 1, step 2, A3 plus A2, reacting to me. Plus NO2 plus O2 step 3 NO3 again reacts with बेसिकली यहां पर इस रिएक्शन में NO2 का जो काम है दैट इज कैटलिस्ट का काम है इट इज अब्सॉर्बिंग एनर्जी NO2 से NO2 फॉर्म हो रहा है एंड NO2 इज नॉट गेटिंग ट्रांसफॉर्म सो NO2 इज जस्ट बीइंग यूज्ड एज अ कैटलिस्ट द रियल रिएक्शन इज बिटवीन NO3 is about NO3 where NO3 is produced the NO and O2. Okay? And this NO is then being consumed in the next reaction with NO3 by forming 2NO2. This is how the reaction is going on. इस रिएक्शन का रेट जो है रेट ऑफ द फाइनल रिएक्शन इसमें क्या क्या स्पीसीज फॉर्म हो रही हैं डिस्ट्रॉय हो रही हैं व्हाट इज द स्पीसीज व्हिच आर गेटिंग फॉर्मड एंड डिस्ट्रॉयड डिस्ट्रॉय होने वाले दो स्पीसीज कौन कौन सी हैं NO3 and NO those species which are getting destroyed are NO3 and NO so steady state approximation ke time par we are going to look at them particularly theek hai ab dusri cheez rate of reaction agar mujhe likhna ho final rate of reaction derive expression for net rate constant
the reaction. Reaction along with general rate law. Rate of the reaction kya hoga? Will be equal to this equation se agar hum dekhte hain, it will be equal to d of O2 dt, which is also equal to 1 by 4 times formation of d of NO2 by dt, or minus half decomposition of N2O5 by dt. Okay? All of them are going to be the rate of reaction. So step or isko agar general form mein matlab mujhe likhna hai expression ke form mein, तो किसी भी एक एक्सप्रेशन से मैं उठा सकता हूं या लिख सकता हूं, ठीक है, इधर N2O5 के कंजम्पशन से लेके लिख या इस स्टेप के कंजम्पशन से चालू करूं, मैं रेट ऑफ फॉर्मेशन ऑफ NO2 के कंजम्पशन से चालू करूं या DO2 के फॉर्मेशन से चालू. Yeah, it is always going, I mean, we are always going to be the get the same. Let me start from here. So, rate of the reaction, jo hai, wo main likhta hun. K3 into concentration of NO3 into concentration of NO. NO3 dt, rate of change of NO3 rate of change of NO3, NO3 जो है वो form हो रहा है इस reaction में, consume भी हो रहा है इस reaction में, यहाँ पे भी consume हो रहा है और यहाँ पे भी consume हो रहा है, तीनों reactions में consume हो रहा है, form सिर्फ इस reaction में हो रहा है, so you have to write accordingly, the formation is K1 into concentration of N2O5. Consumption is in form of minus K1 NO2 NO3 minus K2 into NO2 NO3 minus K3 into NO and NO3
this is going to be my expression, and yahan par this will be 0. NO3 as an intermediate and steady state zero will be equal to this entire expression, इसमें से ये सारे नेगेटिव टर्म को लेफ्ट हैंड साइड लेकर के आ जाएंगे, अगले स्टेप में ला सकते हैं स्टेडी स्टेट NO3 by dt will be equal to 0, that implies NO3 multiplied by t minus 1 plus K2 NO2 plus K3 NO2 is equal to K1 NO2O5. The comments are the link with you. Half 2 minutes, ye khatam ho raha hai. So concentration of NO3 will become K1 NO2 N2O5 divided by K minus 1 NO2 plus K2 NO2 plus K3 NO. और सिमिलरली सेकेंड स्टेडी स्टेट एक्सप्रेशन से, सेकेंड स्टेडी स्टेट एक्सप्रेशन से दैट इज NO के लिए जब हम एनालाइज करेंगे डी ऑफ NO dt, दिस विल बिकम इक्वल टू, और यहां पर ये फॉर्म हो रहा है और यहां पर कंज्यूम हो रहा है, तो फॉर्मेशन रेट जो इसका होगा दैट विल बी इक्वल टू K2 concentration of NO2 into NO3 minus K3 NO3 NO. And यहाँ से हम लोगों को मिलता है at steady state D of NO dt will be equal to 0. Therefore, K2 into NO2 K2 into NO2 NO3 NO3 cancel ho jayega. K2 NO2 is equal to K3 NO. This will be equation 3. 3 को 2 में रखेंगे तो दिस विल बिकम ट्वाइस NO2, सो आवर फाइनल एक्सप्रेशन विल बी रेट ऑफ द रिएक्शन, ये हमने लेके लिया, लेके रखा था K3 इंटू NO3 इंटू NO, सो रेट विल बिकम K3 concentration of NO3 into concentration of NO NO3 ke badle I can replace this thing
ठीक है, और K3 NO के बदले K3 NO के बदले K2 NO 2 डाल सकते हो, ठीक है, यस और सर, फिर दोनों को इक्वेट कर लेंगे, नीचे में NO2 NO2 रहेगा, दैट विल गेट कैंसल्ड, सिर्फ ऊपर NO3 के बदले ये पूरा एक्सप्रेशन रख लेंगे, नीचे में सिर्फ NO2 के एक्सप्रेशन रहेंगे, ठीक है, और KNO2, और ऊपर में N2O5 के एक्सप्रेशन रहेंगे, ठीक है, दीज आर द रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट्स, सो दैट इज हाउ द फाइनल रेट लॉ विल बी डिराइव्ड. And the expression will look something like K3 into concentration K3 into K1 N2O5 divided by this expression will transform into K minus 1 NO2 plus twice K2 NO2. यहाँ पर K3NO रहेगा, K3NO जो है ये और ये दिस इज ऑल्सो इक्वल टू K2NO2, ठीक है, सो आई कैन राइट इट एज K1 K2NO2 इनटू N2O5 डिवाइडेड बाय K माइनस 1 प्लस 2 K2 इनटू कंसेंट्रेशन ऑफ NO2, दिस विल गेट कैंसिल, सो द फाइनल एक्सप्रेशन विल बिकम क्वाइट सिंपल, दैट इज द रेट इज इक्वल टू K1 K2 इनटू कंसेंट्रेशन ऑफ N2O5 डिवाइडेड बाय K माइनस 1 प्लस 2. इज इट ओके? दिस इज माय रिएक्टेंट एंड दिस इज सिंपली द फाइनल रेट इक्वेशन. इफ दिस इज द फाइनल रेट इक्वेशन, व्हाट इज माय K नेट? K नेट विल सिंपली बी इक्वल टू K1 K2 डिवाइडेड बाय के माइनस 1 प्लस 2 K2. इज इट ओके? ठीक यस सर, है, ये नोट कर लो, देन कैन बी